सक्सेस मंत्रा, वी शेप फ्यूचर। हेलो एवरीवन, आई एम शशांक साची एंड वेलकम यू ऑल इन टुडेज़ द हिंदू न्यूज एनालिसिस। सो प्रायर गेटिंग इनटू द डिटेल्स, लेट्स हैव अ स्नीक पीक व्हाट इज इंपॉर्टेंट फॉर अस इन टुडेज़ द हिंदू। सो फर्स्ट टॉपिक, इट टॉक्स अबाउट द गोल्डन फिनिश। सो व्हाट अबाउट दिस गोल्डन फिनिश? दिस गोल्डन फिनिश इज रिगार्डिंग द बर्मिंघम। दिस गोल्डन फिनिश इज रिगार्डिंग बर्मिंघम, राइट? सो and it is on page number 1 and on the sports page also you can find, but what's our duty? We need to get into each and every facts of this Birmingham 2022 Commonwealth Games jo ki khatam hua hai on 8th of August, right? What is the second topic? Second topic for us is the PMLA verdict. It is the third time I am going to cover this topic, PMLA verdict, Prevention of Money Laundering Act, which Supreme Court gave its judgment on 26th-27th July, and it is the third time I am going to cover, and sixth or seventh time the Hindu is going to cover. So mug up this topic like anything, learn this topic. You can expect a paragraph on this topic of PMLA. Third one is the microwavable projections in uncertain times. Basically, this is a very nice article written by Arun. Mr. Arun Kumar, he has written this. He is an economics professor of the JNU, and he is a very nice article. It's a very nice article. And it is written regarding the repo rate increase of 0.5475%, right? So we have discussed about this on 6th August news analysis a lot. About the what is inflation, what is stagflation, and what is reverse repo rate, what is repo rate. Each and every aspects we have covered. So we will look into the detail again, what is important for us. And those who haven't read it yet, just go and just revise that topic once again, because such topics you can encounter in your examinations easily. There is no if or but. These topics are very important, that's it, because it is going to help you a lot. Irrespective PMLA verdict, you can encounter this topic either in GK or in the legal reasoning topic. There is nothing like this topic cannot come. These topics you can encounter. For DULLB perspective, you can expect like a case laws, right? So coming to the analysis for today's news. So first is, good job Birmingham, good luck Victoria, right? So what is this good job Birmingham, good luck Victoria? And I have put it intentionally here, right? Why I have put this topic? Because Birmingham mein Commonwealth Games khatam hue hain, and Victoria mein Commonwealth Games honge, right? Victoria mein Commonwealth Games honge, Victoria, Australia mein. And one interesting fact about this Birmingham is the Cadbury factory is here. Cadbury factory. जाइएगा कभी, लॉक कर लीजिएगा, तो घूमने जब जाइएगा बर्मिंघम इंग्लैंड तो कैडबरी फैक्ट्री जरूर जाइएगा। तो जोक्स अपार्ट, तो इस टॉपिक पे कम्प्लीटली वी आर गोइंग टू कवर अबाउट द बर्मिंघम एंड व्हाट हैपेंड, ऑल काइंड ऑफ फैक्ट्स, हार्डकोर फैक्ट्स, फैक्ट्स अबाउट द इंडिया, द मेडल टैली एंड ईच एंड एवरीथिंग, बिकॉज बर्मिंघम में कॉमनवेल्थ गेम्स कंक्लूड हो चुके हैं 2020 के कॉमनवेल्थ गेम्स कंक्लूड हो चुके हैं, और नेक्स्ट After 4 years, जो 2026 में होने वाले हैं, वो होने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया, विच इज विक्टोरिया में होंगे ये नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स। तो कम आते हैं, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है हमारे लिए इस कॉमनवेल्थ गेम्स के परस्पेक्टिव से। तो कॉमनवेल्थ गेम्स के परस्पेक्टिव को जानने से पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो व्हाट एग्जैक्टली दिस कॉमनवेल्थ इज। आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर आना चाहिए कि सर कॉमनवेल्थ होता क्या है। तो सर कॉमनवेल्थ जो होते हैं, कॉमनवेल्थ नेशंस का एक ग्रुप होता है। कॉमनवेल्थ मतलब अर्स्टवाइल ब्रिटिश एम्पायर, जो पहले ब्रिटिश कॉलोनी के पार्ट हुआ करते थे, लाइक इंडिया विच वॉज अ पार्ट ऑफ दिस ब्रिटिश कॉलोनी, तो उसको भी हम कॉमनवेल्थ कंट्री मानते हैं। और कितने एसोसिएशन का कंट्री होता है? 56 नेशन स्टेट्स का। सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस यू कैन इजीली एनकाउंटर इन जीके कि सर कॉमनवेल्थ नेशंस कितने नेशंस का पार्ट होता है, तो सर 56 नेशंस का पार्ट होता है कॉमनवेल्थ। इट इज अ पार्ट ऑफ द अर्स्टवाइल ब्रिटिश एम्पायर, राइट? इट इज फ्रेंडली गेम सर, फ्रेंडली गेम है, ऑब्वियसली ब्रिटिश एम्पायर कॉलोनियल का है तो फ्रेंडली गेम होगा ही होगा। फर्स्ट कॉमनवेल्थ कब हुआ था? 1930 में। यही फैक्ट्स याद होने चाहिए, फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, इससे क्वेश्चंस यू कैन डायरेक्टली एनकाउंटर। और एक्सेप्शन 1942 और 1946 में सर नहीं हुए थे। क्यों नहीं हुए थे? बिकॉज ऑफ वर्ल्ड वॉर टू। तो कॉमनवेल्थ गेम्स दो बार नहीं हुए हैं, 1942 एंड 1946। 1930 में इसको स्टार्ट किया गया था, और इसको हर 4 years पे एक बार
खेला जाता है सर कॉमनवेल्थ गेम्स को, इसलिए मैंने क्या कहा कि 2026 का कॉमनवेल्थ गेम्स होगा ऑस्ट्रेलिया में, और 2022 का कहां हुआ था, बर्मिंघम इंग्लैंड में, राइट। तो ये फैक्ट्स आपको याद होने चाहिए। कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट, हु स्टार्टेड बेसिकली दिस कॉमनवेल्थ, सर कोई ना कोई तो होगा ना जिसने स्टार्ट किया, किसी का ब्रेन में होगा कि सर हाँ ये होना चाहिए, कॉमनवेल्थ गेम्स होने चाहिए। तो सर मेलविले मार्क्स रॉबिन्सन, इन्हीं ने स्टार्ट किया था, ये महाशय है हमारे जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स को स्टार्ट किया था, CWG कॉमनवेल्थ गेम्स 1930 में कैनेडा हैमिल्टन में पहली बार खेला गया था, इसको होस्ट किया गया था कैनेडा में, फर्स्ट होस्ट सिटी कौन था, हैमिल्टन कैनेडा में हुआ था 1930 में, किसने स्टार्ट किया था, मेलविले मार्क्स रॉबिन्सन। इस बार जो हुआ है वो 22nd कॉमनवेल्थ गेम्स है सर, इससे पिछली बार 20th कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था, ये 22nd कॉमनवेल्थ गेम्स है, अगला 23rd कॉमनवेल्थ गेम्स होगा सर, और ये हर 4 years के गैप पे होता है सर, हर 4 years के गैप पे होता है। तो इस चीज को याद रखना है, कंप्लीटली माइंड में होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आते हैं, यू कैन नॉट अफोर्ड टू डू एनी काइंड ऑफ मिस्टेक। अगर आप मिस्टेक करते हैं तो इट विल बी काउंटेड एज अ सिली मिस्टेक, बिकॉज सर ये बहुत बेसिक फैक्ट्स हैं, कॉमनवेल्थ गेम्स बहुत न्यूज में है, यू शुड बी अवेयर अबाउट इट। कॉमनवेल्थ गेम्स के एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है जिसको इंडिया एज अ प्राउड मूवमेंट कह सकता है, क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स में विमेन्स T20 क्रिकेट का डेब्यू हुआ, 3 games का एक्चुअली डेब्यू हुआ, विमेन्स T20, 3x3 बास्केटबॉल एंड मिक्स्ड सिंक्रोनाइज्ड स्विमिंग, राइट। इसमें इंडिया ने विमेन्स T20 में सिल्वर मेडल मिला इंडिया को, सेकेंड पोजिशन, अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया इंडिया हारी थी फाइनल्स में, राइट। तो कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम वी विल डू मच बेटर, जितना हमने विमेन टीम को सपोर्ट किया इट इज वेरी कमेंडेबल, एंड वी होप कि नेक्स्ट टाइम जब कॉमनवेल्थ हो तो और अच्छी न्यूज आए, राइट। तो T20 क्रिकेट को याद रखना है कि वुमेन्स T20 22nd कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बर्मिंघम इंग्लैंड में हुआ था, इन तीनों स्पोर्ट्स के नाम याद होने चाहिए सर, और इसके रिगार्डिंग मैंने क्वेश्चन भी डाला है, तो शो यू विल हैव एन आइडिया कि सर एग्जैक्टली किस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कॉमनवेल्थ गेम्स के रिगार्डिंग। कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट इज अबाउट समथिंग इंपॉर्टेंट, कि हम कोई भी अगर स्पोर्ट्स देखते हैं तो उसके कुछ कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को हमें याद करना होता है। फर्स्ट इज अबाउट द मोटो, What was the motto? It was a friendly game, तो games for everyone. ये सर याद रहेगा। 72 nations ने participate किया total, और total 20 games खेले गए सर। 20 games खेले गए। Main venue Alexander Stadium, जहां पर इसको conclude भी किया गया, and we will get into the more facts about it. Official mascot, it is very important. CLAT ने बहुत बार पूछा है, जब जब कोई गेम हुआ है तब तब CLAT ने इस टाइप के questions डाले हैं कि सर official mascot बता दीजिए। एलेट ने भी डाले और क्लैट 23rd December का जो अनाउंसमेंट हुआ है तो उसके हिसाब से ये गेम्स बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और ये फैक्ट्स तो बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो वेन्यू याद रहेगा, पार्टिसिपेशन याद रहेगा, मोटो गेम्स फॉर एवरीवन एंड ऑफिशियल मैस्कॉट इज अ पेरी, वेरी ब्यूटिफुल बुल इट इज, राइट। गूगल इट द पेरी, मल्टी कलर्ड बुल, पेरी इज नेम्ड आफ्टर द बर्मिंघम पेरी बार, एक्चुअली एक पार्क है वहां पे जस्ट बिसाइड द बर्मिंघम, जहाँ पर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टाइप का है ये, पेरी बार के उसको नाम पे रखा गया है इसका पेरी, इस ऑफिशियल मैस्कॉट का, सो यू शुड बी अवेयर अबाउट दिस ऑल। सो कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट व्हाट इज नेक्स्ट फॉर अस, इट्स अबाउट समथिंग अबाउट द फ्लैग बियरर। तो सर दो तरह के फ्लैग बियरर होते हैं, आपको पहले बता दो तरह के फ्लैग बियरर होते हैं, एक होते हैं ओपनिंग सेरेमनी में, एक होते हैं ओपनिंग सेरेमनी में और एक होते हैं क्लोजिंग सेरेमनी में, और ये दोनों ही आपको याद होने चाहिए। फ्लैग बियरर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो ओपनिंग सेरेमनी में कौन थी, पीवी संधू सी शटलर, राइट, एंड मनप्रीत सिंह, दो जनरली फ्लैग बियरर्स रखे जाते हैं, तो ओपनिंग सेरेमनी में थी पीवी संधू एंड मनप्रीत सिंह हु वाज द कैप्टन ऑफ मेंस हॉकी टीम, राइट। उसके बाद अगर क्लोजिंग सेरेमनी का देखा जाए तो क्लोजिंग सेरेमनी का भी मैंने डाला है यहाँ पे बर्मिंघम, जिसको कल ही अनाउंस किया गया था, निखत जरीन एंड वेटरन टेबल टेनिस स्टार शरद कमाल, राइट,
इन दोनों का नाम आपको याद रखना है, एक्चुअली फोर नेम्स आपको याद रखने हैं, और सर नाम कपल्स में याद रखिएगा, क्योंकि अगर गलती से भी एक कपल दूसरे में मिक्स होता है, पूछा जाता है कि हु आर द फ्लैग बियरर ऑफ द ओपनिंग सेरेमनी, इफ यू गॉट एनकाउंटर क्वेश्चन लाइक पीवी संधू एंड निखत जरीन वर एट द ओपनिंग सेरेमनी, सर अगर आपने गलती से भी टिक कर दिया, यू विल गेट अ जो नेगेटिव मार्किंग होती है सर वो अवॉइड की जाएगी आपको। तो बेटर है कि इन दोनों नाम को याद रखिए, पीवी संधू, मनप्रीत सिंह, निखत जरीन एंड शरत कमल, राइट। 21st गोल्ड कोस्ट में हुआ था क्वींसलैंड में, जो अभी हमने डिस्कस किया है कि 21st इससे पहले हुआ था, अब इसके बाद होगा 23rd, राइट। तो 21st, 22nd एंड 23rd ऐसे याद रखना है, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को याद रखना है 49, 50 एंड 51, राइट सर। तो ये चीज आपको याद रखना है यहाँ पर। तो यहाँ पर 21st कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ हुआ था आपको, गोल्ड कोस्ट में क्वींसलैंड, राइट। 22nd आपको हुआ था बर्मिंघम इंग्लैंड में, जो इस साल कंक्लूड हो गया है 8th अगस्त को। 23rd कहाँ होगा, विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, तो गुड जॉब बर्मिंघम, गुड लक विक्टोरिया, राइट। और इंडिया ने कॉमनवेल्थ कब होस्ट किया सर, इसके रिगार्डिंग भी मैंने क्वेश्चन डाला है, एंड आई हैव गिवन यू अ कंप्लीट एस्पेक्ट कि आपको किस किस एंगल से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आप एक्सपेक्ट करिए कि एक कॉमनवेल्थ गेम्स का एक पूरा पैराग्राफ है और वो 5-6 क्वेश्चंस तो आपको आने चाहिए, राइट। तो 2010 में इंडिया ने होस्ट किया था, इट वॉज सेकेंड इन एशिया। हु वॉज द फर्स्ट एशियन कंट्री टू होस्ट द कॉमनवेल्थ, कुआलालंपुर सर, 1998 में कुआलालंपुर ने होस्ट किया था और 2010 में इंडिया ने होस्ट किया है। तो दो एशियन नेशंस याद रहेंगे कि किन किन दो एशियन नेशंस ने इसको वो किया है, सेलिब्रेट किया है, कॉमनवेल्थ गेम्स को होस्ट किया है सर। और फर्स्ट कौन था, कैनेडा, राइट। तो याद रखना है 1930 में किसने कॉमनवेल्थ गेम स्टार्ट किया, कब ब्रेक हुआ, 4 ईयर का टेन्योर याद रखना है। हु वाज द फ्लैग बियरर फ्रॉम इंडिया इन द ओपनिंग एंड क्लोजिंग सेरेमनी, 21st कॉमनवेल्थ, 22nd, 23rd कॉमनवेल्थ, और एशिया में कितने बार हुए हैं, और इंडिया ने कब होस्ट किया था कॉमनवेल्थ गेम्स, इसका मैस्कॉट याद रखना है और थीम याद रखना है, राइट। थीम से मुझे एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट याद आ रहा है, आज एक वर्ल्ड ट्राइबल डे है, बताइएगा थीम क्या है वर्ल्ड ट्राइबल डे का, राइट। टुडे इज वर्ल्ड ट्राइबल डे, ट्राइबल डे है आज, वर्ल्ड ट्राइबल डे। द हिंदू जो लोग पढ़ते हैं उन्हें पता चल गया होगा कि सर वर्ल्ड ट्राइबल डे छत्तीसगढ़ का एक पूरा एड आया है, राइट। सो गो एंड सर्च अबाउट व्हाट इज द थीम ऑफ द टुडेज वर्ल्ड ट्राइबल डे, दिस ईयर वर्ल्ड ट्राइबल डे, याद रखिएगा थीम एंड डेट इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जामिनेशन एस्पेक्ट से। और ट्राइबल डे इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है बिकॉज इंडिया हैज इलेक्टेड इट्स 15th प्रेसिडेंट हु इज अ ट्राइबल वुमेन, और उनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। तो याद करना जरूरी है सर वर्ल्ड ट्राइबल डे, मैंने आपको लिंक बता दिया कि क्यों ये वर्ल्ड ट्राइबल डे इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए, राइट। पढ़िएगा इसको, बताइएगा कब होता है वर्ल्ड ट्राइबल डे और इसका थीम क्या है, राइट। कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट ऑफ दिस न्यूज, ये आपकी रैंक लिस्ट है कि सर किसको कितने मेडल्स मिले। इंडिया ने 4th पोजिशन पे फिनिश किया, 5th पोजिशन पे न्यूजीलैंड आया, राइट। और इंडिया को 22 गोल्ड, 16 सिल्वर, 23rd ब्रॉन्ज एंड 61 टोटल मेडल ऑस्ट्रेलिया ने टॉप किया है, जो कि नेक्स्ट टाइम होल्ड करने भी जा रहा है सर, और होस्ट करेगा। और इस बार जो होस्ट सिटी था, होस्ट कंट्री था इंग्लैंड, उसको 176 मेडल्स मिले एंड स्टैंड द सेकेंड पोजिशन, राइट। जो लोग इसको फॉलो कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि कल मॉर्निंग तक इंडिया की पोजिशन 5th थी, जो कि बढ़ के 4th हुई है जब फाइनल हुआ है तो, राइट। तो ये चीज याद रखनी है कि इंडिया का सर रैंक क्या था, डेट्स वाई आई हैव गिवन यू अ कंप्लीट टेबल, एंड यू विल गेट द पीपीटी फ्रॉम द टेलीग्राम, एंड द लिंक विल बी टेलीग्राम इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। सो जस्ट गेट थ्रू द पीपीटी एंड जस्ट रीड इट वंस कि सर अगर क्वेश्चन आते हैं कि कितने मेडल्स थे, होस्ट कंट्री को कितने मेडल्स मिले, नेक्स्ट होस्ट कंट्री को कितने मेडल्स मिले, तो आपको याद होना चाहिए, राइट। कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट ऑफ दिस न्यूज इज अबाउट द कॉमनवेल्थ फेडरेशन। लोग कॉमनवेल्थ पढ़ रहे हैं तो कॉमनवेल्थ फेडरेशन के प्रेसिडेंट का नाम भी पता होना चाहिए। हु इज द फेडरेशन प्रेसिडेंट, डैम लुइस मार्टिन, डैम लुइस मार्टिन, डैम व्हाट अ डैम प्ले यू मेड, राइट। कॉमनवेल्थ गेम्स है, डैम लुइस मार्टिन, इनका नाम याद रखना है। एक इंपॉर्टेंट अवार्ड है डेविड डिक्सन अवार्ड, 2002 में इसको स्टार्ट किया गया था, डेविड डिक्सन अवार्ड, जो बेस्ट प्लेयर होता है ना, जो बेस्ट एथलीट होता है उसको मिलता है ये, राइट। और इस बार किसको मिला था, फेंग ताइवेई को, फेंग ताइवेई को मिला है, जो कि सिंगापुर से हैं। इनको गोल्ड भी मिला है सिंगल्स में और मिक्स्ड में, तो देखिएगा कौन है फेंग ताइवे,
और इनको मिला है डेविड डिक्सन अवार्ड। अगर ये क्वेश्चन आता है तो सर प्लस है आपके लिए, राइट, क्योंकि थोड़ा रेयर क्वेश्चन है। फर्स्ट रेसिपिएंट ऑफ दिस अवार्ड कौन है? साउथ अफ्रीकन पैरा स्विमर है नटाले डुटोइट। नटाले डुटोइट इसके पहले विनर रह चुके हैं, राइट। और डेविड डिक्सन अवार्ड है 2002 में स्टार्ट हुआ था। बेसिकली डेविड डिक्सन वॉज देन प्रेसिडेंट ऑफ द CWG और उन्हीं के नाम पे रखा गया है इसको, राइट। और ये याद होना चाहिए आपको क्योंकि जो बेस्ट एथलीट्स होते हैं उन्हीं को ये अवार्ड मिलता है और इस बार सिंगापुर को मिला है, राइट। तो ये हो गया आपका पूरा कॉमनवेल्थ गेम्स। यहाँ पर मैं इस कॉमनवेल्थ गेम्स को क्लोज करता हूँ। इट इज द सेकेंड टाइम आई हैव डिस्कस्ड कॉमनवेल्थ गेम्स विद क्वेश्चंस। नाउ आई एक्सपेक्ट कि अगर कॉमनवेल्थ गेम्स पे कोई भी पैराग्राफ आता है यू विल बी एबल टू क्रैक दैट पैराग्राफ कंप्लीटली, राइट। So coming to the next aspect of the news today, what we have, PMLA verdict, due process will be bulldozed, right? So due process को सर, due process पे सर आपने bulldozer चला दिया, Supreme Court ने due process पे bulldozer चला दिया, सर कैसे चलाया? ये एक opinionated article, it is completely up to you कि आप किस opinion से article पढ़ते हैं। I have told you many times, do not ever try to make opinion at this stage, right? तो सर opinion नहीं बनाना है, हमें आर्टिकल्स के ऊपर स्टिक रहना है कि सर व्हाट वी आर गोइंग टू टेक इट। और ये आर्टिकल आपका दो सेक्शन में आ सकता है, दो सेक्शन में आ सकता है। एक तो सर आपको ये लीगल सेक्शन में मिल सकता है और एक सर जीके सेक्शन में मिल सकता है। तो दो सेक्शन में आर्टिकल आ सकता है, अगर दोनों में आता है तो प्लस ही सर फ्री में 10 marks मिल जाएंगे, बिकॉज इट इज द थर्ड टाइम आई एम गोइंग टू कवर। 28 जुलाई का PPT आपको मिला होगा और 28 जुलाई का वीडियो भी आप जाके देख लीजिएगा एक बार, आपको मिल जाएगा PMLA पूरा, प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग। लुक, बेसिकली इस पूरे आर्टिकल में कुछ कुछ चीजों पे एम्फसाइज किया गया है कि PMLA है क्या, राइट, किस वर्ड क्या वर्डिक्ट थे। बेसिकली इस आर्टिकल में एक दो चीजों को मिस भी किया गया जो कि अर्लियर हिंदू ने कवर किया था, तो इस आर्टिकल को हम लोग डिटेल में देखेंगे। इस आर्टिकल को बेसिकली पनिशमेंट के एस्पेक्ट से देखा जा रहा है कि सर PMLA क्या है, क्या सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट सही था, राइट। और इस आर्टिकल को लिंक हम किससे करेंगे सर, लिंक किससे करेंगे, तो बेल रिफॉर्म, बेल रिफॉर्म प्रीवियस आर्टिकल्स देखिएगा, प्रीवियस वीडियोस देखिएगा, 26 टू लेकर के 2 अगस्त तक का वीडियो देखिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा बेल रिफॉर्म। अंडर ट्रायल प्रिजनर्स, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स, कपिला हिंगोरानी का भी केस मैंने बताया था, एक बार रिवाइज करिएगा वीडियो, उसको जाके देखिए और पढ़ लीजिएगा सर एक बार, क्योंकि इस टाइप के टॉपिक्स एग्जाम में आ जाएंगे, फिर कहिएगा कहाँ से आया, तो सर यहीं से आया, यहीं से लिंक होता है, अंडर ट्रायल प्रिजनर्स। अब सुप्रीम कोर्ट और प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया बार बार कहते हैं कि सर अंडर ट्रायल प्रिजनर्स बहुत है, सर बेल रिफॉर्म लेके आइए, बेल रिफॉर्म के रिगार्डिंग एक केस भी आया था सर, राइट, एंटिल वर्सेस CBI का केस भी था सर ये। एक बार 26 से लेके 1 अगस्त तक का वीडियो रिवाइज कर लीजिएगा सर, पता चल जाएगा सभी चीज। 26 से 1 अगस्त, राइट, 1 अगस्त का वीडियो रिवाइज कर लीजिएगा, सभी चीज मिल जाएंगी। तो सर अंडर ट्रायल प्रिजनर्स का केस क्या था? अंडर ट्रायल प्रिजनर्स का केस था सर आपको यही एंटिल वर्सेस CBI, राइट, ये केस बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सर सुप्रीम कोर्ट भी कह रहा है कि सर बेल दीजिए, बेल दीजिए, बेल रिफॉर्म लाइए, बेल एक्ट लेके आइए, राइट। अंडर ट्रायल प्रिजनर्स के बारे में भी सुप्रीम कोर्ट और प्राइम मिनिस्टर ने बहुत बार बोला, लेकिन जो PMLA वर्डिक्ट आया उसमें जो बेल है उसको वर्चुअली इम्पॉसिबल कर दिया गया, वर्चुअली इम्पॉसिबल, राइट। वर्चुअली इम्पॉसिबल क्यों कर दिया गया कि सर अगर आप PMLA एक्ट, अभी आपको पढ़ना तो नहीं है बट फॉर अ टाइम बिंग मैं आपको बताता हूँ कि दिस PMLA एक्ट, इसमें बेसिकली क्या है कि अगर कोई भी पर्सन इसके अंदर चार्ज किया जाता है तो ही हिमसेल्फ हैव टू प्रूव दैट ही इज इनोसेंट, राइट। तो सोचिए कितना डिफरेंट है कि होता क्या है इन जनरल सेंस कि इनोसेंस, इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, आप इनोसेंट हैं जब तक आप गिल्टी प्रूव ना हो जाए, लेकिन PMLA के अंदर अगर चार्ज होते हैं तो यू आर गिल्टी अंटिल यू आर प्रूवन इनोसेंट, एकदम वैसा वर्षा है सर, मिरर इमेज है, राइट। तो यहाँ पर आप गिल्टी पहले से ही मान लिए जाते हो, बाद में आपको इनोसेंट प्रूफ दिखाना पड़ता है। तो ये सब जो कंडीशंस होते हैं वो बेल को वर्चुअली इम्पॉसिबल कर देते हैं, और यही चीज को लिंक कर रहे हैं आपको UAPA से, UAPA अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, राइट। अब ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्यों हो जाता है,
क्योंकि लास्ट ईयर ही सुप्रीम कोर्ट ने स्टैन स्वामी के रिगार्डिंग केस था, स्टैन केस, आप स्टैन स्वामी जजमेंट सर्च करिएगा, आपको मिल जाएगा यूएपीए से। अभी रिसेंटली उत्तर प्रदेश में एक जर्नलिस्ट है, केरला के जर्नलिस्ट है कप्पन, केरला के जर्नलिस्ट है कप्पन, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनके बेल को रिजेक्ट किया है, राइट। और इसीलिए कहा जाता है कि यूएपीए का बेल जो है सर वो वर्चुअली इम्पॉसिबल हो जाता है, क्योंकि आपको खुद प्रूफ करना पड़ता है, कंडीशंस होते हैं। तो पीएमएलए पे अगर बात की जाए तो पीएमएलए पे भी यही चीज है। पीएमएलए में बेसिकली टू कंडीशन की बात की जाती है कि सर वो दो कंडीशन सेटिस्फाई करना, और दो वो कंडीशन जो होते हैं वो लगभग इम्पॉसिबल होते हैं प्रूफ करने। और इस चीज को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सर ये बिल्कुल सही है, ये जो कंडीशनल बेल की सर आप बात कर रहे हैं ये बिल्कुल सही है, देयर इज नथिंग रॉन्ग इन इट, बिकॉज ये जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है पीएमएलए वर्डिक्ट, अगर आप कभी टाइम मिले तो पढ़िएगा, वैसे जरूरी नहीं है कि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सर जो मनी लॉन्ड्रिंग होता है वो बेसिकली एक टेररिस्ट एक्टिविटी होता है, एंड टेररिस्ट शुड बी चार्ज्ड। लाइक आप एक अपने कंट्री से पैसा दूसरे कंट्री में दे रहे हो, तो इट इज लाइक कि देर आर चांसेस कि आप सपोर्ट कर रहे हो दूसरे कंट्रीज को, इट इज अगेंस्ट द सॉवरेनिटी ऑफ द नेशन। सॉवरेनिटी ऑफ द नेशन कैसे है सर? मान लीजिए सर किसी टेररिस्ट कंट्री में अगर हमारे यहाँ से पैसा कोई भेज रहा है, मनी लॉन्डर कर रहा है वहां पर, ठीक है, तो क्या होगा? दैट इज काइंड ऑफ हेल्पिंग द टेररिज्म, इट इज अ मोर सीरियस ऑफेंस देन टेररिज्म इटसेल्फ, राइट। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सर ये वर्चुअली इम्पॉसिबल करना जरूरी है, लेकिन ये करंट एस्पेक्ट में देखा जाए तो एक प्रॉब्लम है सर, अपने जड़ से उखाड़ा है चीजों को, वो नहीं करना था। What you need to do, you should focus on the reform, not getting into the things like just कि आपने impossible ही कर दिया, you should focus on the reform. तो उस aspect पे ये पूरा article आपका move करेगा. So coming to the next aspect of this news is what exactly this money laundering is. मैंने आपको बता दिया कि in simple terms की बात की जाए तो money का transfer, लाइक इन द फॉर्म ऑफ करप्शन, ट्रैफिकिंग, सच काइंड ऑफ थिंग्स, या फिर इलिसिट एक्टिविटीज, इट इज द प्रोसेस ऑफ कंसीलिंग द ओरिजिनल मनी ऑफन ऑब्टेन फ्रॉम इलिसिट एक्टिविटीज सच एज ट्रैफिकिंग, करप्शन एंड एक्सेट्रा। ठीक है सर, उसको लेजिटिमेट सोर्स में आप कन्वर्ट कर देते हैं इलीगल मनी को, राइट, तो उसे हम कहते हैं मनी लॉन्ड्रिंग। इसमें सेक्शन 3 भी क्वेश्चन में था कि सेक्शन 3 को ऑफेंसेज ऑन मनी लॉन्ड्रिंग बताएगी कि क्या क्या ऑफेंसेज हो सकते हैं मनी लॉन्ड्रिंग में। सर ऑफेंसेस क्या होते हैं ना कि बेसिकली आपको पता है, राइट, एंड यू आर स्टिल असिस्टिंग दैट इलीगल थिंग, तो उन्होंने कहा कि तो उसके हम मनी लॉन्ड्रिंग में कंसीडर करेंगे। इसमें एक टर्म आया था अनटेंटेड प्रॉपर्टी, तो सर जो ये इलिजिटिमेट मींस या फिर ट्रैफिकिंग के लिए अगर कोई आप प्रॉपर्टी यूज करते हो, दैट प्रॉपर्टी इज कंसीडर्ड एज एन अनटेंटेड प्रॉपर्टी। तो इसको अच्छे से करना है मनी लॉन्ड्रिंग को, जस्ट गो थ्रू द डेफिनेशन, आई हैव टेल यू, आई हैव टोल्ड यू ईच एंड एवरीथिंग। आते हैं कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि सर अगर मान लीजिए कि एग्जाम में अगर डेफिनेशन नहीं आता है, वैसे आ सकता है डेफिनेशन, यू कैन एक्सपेक्ट डेफिनेशन, अगर नहीं आता है तो सर क्या आएगा? तो सर ये चीज आएगी एग्जाम में, राइट। बैच ऑफ पेटिशंस, मतलब बहुत सारे पेटिशंस को एक साथ लाके सुप्रीम कोर्ट ने विजय मदन लाल चौधरी वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया के केस में इसको डील किया। सर विजय मदन लाल चौधरी का ही केस था जो पीएमएलए वर्डिक्ट अभी सुप्रीम कोर्ट ने कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। बेसिकली ये जो पूरा गेम था ना वो पीएमएलए 2005 के अमेंडमेंट के रिगार्डिंग, राइट, पीएमएलए 2005 का अमेंडमेंट के रिगार्डिंग था, जिसमें एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट को अनब्रिडल्ड पावर्स दिए गए थे कि आप सर कुछ भी करो, अरेस्ट करिए, जो करना है करिए, बस पैसा वापस लाइए। तो इन पावर्स को सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इट इज कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड, राइट, कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड कह दिया, राइट। इसी के अगेंस्ट एक काउंटर जजमेंट भी है, ये 3 जज बेंच था, इससे पहले 2 जज बेंच था, इसको ओवर रूल किया गया है बेसिकली इस जजमेंट में, बहुत कम लोग इसको मेंशन करते हैं बट वी नीड टू लर्न अबाउट इट। ये बर्डन ऑफ प्रूफ ऑफ इनोसेंस वाली पूरी स्टोरी मैंने आपको बताई है, जस्ट आपको क्या करना है, जस्ट गो टू द अर्लियर वीडियोज ऑफ माइन, आप स्टार्टिंग के कुछ 2 सेकेंड्स में आप जस्ट क्लैरिफाई कर सकते हो कि हाँ इस वीडियो में वो चीज है या नहीं है, पूरी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। And I'm telling you, before 4th August, 4 August से पहले की videos है, 27 जुलाई के बाद की videos है सर, तो 5-6 videos देखने, starting के 2 मिनट देखिएगा, उसमें समझ में आ जाएगा कि उसमें वो topic है कि नहीं। मैंने एक topic cover किया है ED, Enforcement Directorate, complete topic discussion है उसमें, जाके देखिए Enforcement Directorate, ED बहुत तगड़ी तरीके से action में है, so you need to talk about ED। Current aspect क्या है सर?
विजय मदन लाल चौधरी का केस था जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो अनब्रिडल्ड पावर्स दिए गए हैं 2005 एक्ट के थ्रू इट इज कॉन्स्टिट्यूशनल, इट इज वैलिड। सो कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट, जो मैं बता रहा था कि टू जज बेंच था सर, ये जो मदन लाल चौधरी की थ्री जज बेंच थी, इससे पहले टू जज बेंच थी, निकेश ताराचंद शाह वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया, इसी को ओवर रूल किया गया है सर, राइट। इस जजमेंट में कहा गया था कि जो ट्विन कंडीशन ऑफ बेल होती है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, वहीं सुप्रीम कोर्ट ने थ्री जज बेंच ला करके कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल है। तो ये दोनों बेंच जो है, ये दोनों केसेस जो है साइमल्टेनियसली याद रखने हैं, राइट। तो याद रखने, पूछा जा सकता है किस केस को ओवर रूल किया गया, तो निकेश ताराचंद को ओवर रूल किया गया। ट्विन कंडीशन में सर क्या होता है ना कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को हियर करके ये सेटिस्फाई करना होता है कि सर या तो वो पर्सन वो क्राइम कर ही नहीं सकता, या तो इनोसेंट है या कर ही नहीं सकता। अक्यूज इज नॉट गिल्टी प्रूव करना बहुत मुश्किल है सर, दैट्स व्हाई आई एम एम्फसाइजिंग कि ये वर्चुअली इम्पॉसिबल कंडीशन है सर, और अनलाइकली टू कमिट सिमिलर ऑफेंसेस, राइट। और तो और सुप्रीम कोर्ट जो लास्ट केस था हमारा, व्हाट वाज द लास्ट केस ऑफ आवर्स, निकेश ताराचंद को ओवर रूल किया जिसने, विजय मदन लाल चौधरी। तो विजय मदन लाल चौधरी ने इतना तक कह दिया इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कि आर्टिकल 20 क्लॉज 2, आर्टिकल 20 क्लॉज 2 इस पे एप्लीकेबल नहीं होगा, यू कैन नॉट से अगेंस्ट दिस कि ईडी के पास 22 के अगेंस्ट पावर नहीं है सर। अगर आप लोगों ने इंग्लिश मूवीज देखी होगी तो आप लोगों ने एक चीज एनकाउंटर किया होगा कि जनरली सूट्स अगर किसी ने देखी होगी, लॉ स्टूडेंट्स आर फॉन्ड ऑफ सूट्स, राइट। Even I have watched Suits in like a week. I have completed that. So Suits अगर आपने देखी होगी तो उसमें एक चीज यूज की जाती है कि सर by the Fifth Amendment I am just using my rights to keep silent. Fifth Amendment उनका और हमारा 20 clause टू सेम है, राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रीमिनेशन। लीगल के aspect से important हो गया, जीके के aspect से भी important हो गया, मतलब यू देखिए राइट टू सेल्फ, राइट अगेंस्ट सेल्फ इंक्रीमिनेशन जो होता है आर्टिकल 20 क्लॉज 2, वो बेसिकली ये बोलता है कि यू कैन नॉट बी फोर्स्ड टू विटनेस अगेंस्ट योरसेल्फ। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगेंस्ट ईडी यू कैन नॉट यूज दिस 20 क्लॉज 2 बिकॉज ईडी इज नॉट अ पुलिस ऑफिसर, राइट। तो ये चीज सर आपको याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट ने किस केस में कहा था ये चीज, तो थ्री जज बेंच था जिसने निकेश ताराचंद को ओवर रूल किया। तो सर दोनों केसेस के नाम याद होने चाहिए, आर्टिकल 20 क्लॉज 2 याद होने चाहिए। अब जब आप वो आर्टिकल पढ़ेंगे तो यू विल फील वेरी रिलैक्स्ड, राइट। कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट ऑफ द एडिटोरियल इज अबाउट द मैक्रो वियेबल प्रोजेक्शंस इन अनसर्टेन टाइम्स। इस आर्टिकल को डिस्कस करने से पहले आई वुड लाइक टू टॉक समथिंग विद यू। फर्स्ट ऑफ ऑल इज द इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन। सेकेंड इज स्टैगफ्लेशन, राइट। तो इन्फ्लेशन क्या होता है, जब गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइस में राइज होता है उस कंडीशन को हम इन्फ्लेशन कहते हैं, राइज इन द प्राइसेस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इज कॉल्ड इन्फ्लेशन। स्टैगफ्लेशन क्या होता है, जब इन्फ्लेशन की कंडीशन कंटिन्यूस या परसिस्टेंट रहती है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता है, प्राइसेस भी बढ़ते जाते हैं, उस कंडीशन को हम कहते हैं स्टैगफ्लेशन। जिन्होंने वो आर्टिकल पढ़ा होगा नाउ यू आर एबल टू गेट इट कि हाँ सर एग्जैक्टली क्या कहना चाह रहा है ये आर्टिकल, ठीक है। इन्फ्लेशन स्टैगफ्लेशन को बढ़ने से पहले आई वुड लाइक टू टॉक समथिंग मोर, राइट, कि अभी रिसेंट डेवलपमेंट क्या, आप 6 अगस्त का अगर आप वीडियो देखा होगा आपने, 6 अगस्त, तो मैंने उसमें डिटेल में कवर किया, आई एम डूइंग दिस अगेन, डू एंड गो हैव अ विजिट सर। वो आर्टिकल से आप बहुत अच्छा लिंक करेंगे क्योंकि दैट आर्टिकल वॉज मच बेटर देन दिस बिकॉज वो उस टाइम पे रिसेंट डेवलपमेंट था, ठीक है। तो इन्फ्लेशन और स्टैगफ्लेशन में डिफरेंस आपको क्लियर हो गया, राइट। इन्फ्लेशन और स्टैगफ्लेशन में डिफरेंस मैंने आपको बता दिया, राइट। अभी करते हैं, अभी क्या है, आरबीआई ने क्या किया है, रेट ऑफ इन्फ्लेशन बढ़ा के कितना कर दिया है सर, कितना किया है सर, रेट ऑफ इन्फ्लेशन बढ़ा दिया है। और लेकिन रेट ऑफ इन्फ्लेशन बढ़ाने से पहले मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा यहां पर, कि जो इन्फ्लेशन का रेट होता है, इन्फ्लेशन का रेट होता है वो होता है 4%, जो कि अभी करंट टारगेट है, राइट। और ये वेरी करता है प्लस माइनस 2% से, इसका मतलब 2% से आप 6% तक कर सकते हो, इसमें कोई डाउट आई गेस कि आपको नहीं होगा। इसको मैंने बहुत अच्छे से कवर किया है आगे, तो इसमें ये चीज हो गया इन्फ्लेशन का रेट।
आरबीआई ने क्या किया है अभी, इन्फ्लेशन का रेट बढ़ा दिया 5.4%, राइट, जो कि 6 के बहुत क्लोज है, राइट। तो इससे क्या होगा, इन्होंने क्या कहा है कि वी विल कंट्रोल इन्फ्लेशन, एंड आई विल टेल यू इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल होगा इससे। सर देखिए, अगर आरबीआई रेट बढ़ा देगी अपना, राइट, तो इस पे क्या होगा कि जो बैंक्स हैं वो सेंट्रल बैंक, आरबीआई इज अ सेंट्रल बैंक, याद रखना आरबीआई इज अ सेंट्रल बैंक। आप जब पढ़ेंगे लॉ स्कूल में, जब आपको मौका मिलेगा बैंकिंग इंश्योरेंस लॉ पढ़ने का, जब आप ऑप्शनल लेंगे तो आपको मिलेगा ये चीज पढ़ने के लिए आरबीआई के बारे में। तो कंट्रोल ऑफ इन्फ्लेशन का है, इन्होंने कहा है कि हम कंट्रोल करेंगे इन्फ्लेशन को। सर कैसे कंट्रोल होगा इन्फ्लेशन, लेट मी गिव यू एन ओवरव्यू, ताकि आप जब इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग कुछ भी पढ़ें यू विल गेट एन आइडिया कि हाँ सर ये कहानी हो रही है। तो कंट्रोल ऑफ इन्फ्लेशन ऐसे होगा कि सर आरबीआई अगर रेट बढ़ा देगी तो जो बैंक है, बैंक आरबीआई से पैसा लेता है, तो आरबीआई उसको महंगे रेट में पैसा देगी, राइट। आरबीआई की रेट ज्यादा होगी, रेपो रेट जिसको हम कहते हैं, रेपो रेट, जिस रेट पे आरबीआई अदर बैंक्स को लोन देती है उसे हम कहते हैं रेपो रेट। तो रेपो रेट बढ़ गया सर, रेपो रेट बढ़ गया तो जो बैंक्स होंगी उनका टेंडेंसी कम हो जाएगा पैसा उठाने का आरबीआई से। अब वो कम पैसा उठाएंगी तो लोन भी उसी हिसाब से देंगी, राइट, तो लोन भी उसी हिसाब से देंगी, तो लोन भी उसी हिसाब से देंगी। तो अब बैंक्स को अगर हाई अमाउंट, हाई इंटरेस्ट पे लोन मिलेगा, तो बैंक अगर पब्लिक को लोन देती है तो हमारा इंटरेस्ट रेट का परसेंटेज भी इंक्रीज कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, तो पब्लिक की टेंडेंसी जो है बैंक से पैसा लेने की वो डिक्रीज हो जाएगी। तो पब्लिक की टेंडेंसी डिक्रीज हो गई, तो सर डिमांड क्या हो गया, दिस लेड टू डिक्रीज इन डिमांड, डिमांड डिक्रीज हो गई तो इन्फ्लेशन इन्होंने कंट्रोल कर। ये पूरा मैथमेटिक्स आपको समझ में आ गया होगा, ये 5.4% से आरबीआई ने बढ़ा दिया अपना रेट इन्फ्लेशन का, जिससे रेपो रेट महंगा हो जाएगा, क्योंकि बैंक अब आरबीआई से जब लोन लेगी तो उसको ज्यादा महंगा मिलेगा, बैंक को ही महंगा मिल रहा है तो वो पब्लिक को भी महंगा देगी, पब्लिक को महंगा देगी तो पब्लिक भी लोन कम अमाउंट में लेगा, या फिर बैंक की टेंडेंसी कम हो जाएगी, बैंक ज्यादा कम पैसा रखेगा अपने पास, ठीक है। मैंने उस वीडियो में क्रेडिट टेक ऑफ भी बताया है क्या होता है, 6 अगस्त का वीडियो है, पढ़िएगा। मॉनिटरी एंड नॉन मॉनिटरी फैक्टर्स बताया है मैंने इन्फ्लेशन के, हेडलाइन एंड कोर इन्फ्लेशन के बारे में भी बताया है। कोर इन्फ्लेशन जो बेसिक, मतलब जो हेडलाइन इन्फ्लेशन नहीं होता है उन्हें कोर इन्फ्लेशन बोला जाता है। हेडलाइन कौन सर, जो जो हमारे डेली यूजेस में होती है, ऑयल हो गया, आटा, चावल, दाल, ये सब चीजें आ गई आपकी हेडलाइन इन्फ्लेशन में, जिनकी प्राइसेस अभी बढ़ रही है। तो ये सभी चीजों को मैंने बहुत डिटेल में बताया यहाँ पर, तो मैंने एक ओवरव्यू दिया है आपको, या आप जाइए 6 अगस्त का वीडियो देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग। इवन दो मैंने आपको एक अच्छा ओवरव्यू देने का कोशिश किया है कि इस वीडियो में भी आपको मिल जाए। तो ये तो हो गया इस चीज के बारे में, एक चीज और मैं यहाँ पर ऐड करना चाह रहा हूं, वो है रिवर्स रेपो रेट, राइट, इट इज वाइसा वर्सा ऑफ रेपो रेट, राइट, वाइसा वर्सा ऑफ रेपो रेट, मतलब रेपो रेट में क्या होता था, बैंक्स लोन लेती थी, और रिवर्स रेपो रेट में क्या होगा, आरबीआई जब लोन लेगा नॉर्मल बैंक से, उसे हम कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। कितना सिंपल है सर। तो ये दो एस्पेक्ट्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। तो यहाँ पर मैंने कौन कौन सा टॉपिक एक्सप्लेन किया आपको, एक बार आई वांट टू जस्ट ऐड ऑन कि सर इन्फ्लेशन हो गया आपका, स्टैगफ्लेशन हो गया, रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया, राइट, रिवर्स रेपो रेट हो गया। अब आगे क्या आएगा, रिवर्स रेपो रेट के बाद इन्फ्लेशन का मैंने आपको रेट बता दिया, वो 4% वाला, 4% प्लस माइनस 2% होता है, राइट। इन्फ्लेशन के रिगार्डिंग मैंने आपको क्या बताया सर, इन्फ्लेशन कैसे कैसे कंट्रोल होता है, कैसे ये लोग करेंगे, और टू टाइप्स होते हैं, कोर इन्फ्लेशन और एक आता है सर कौन सा इन्फ्लेशन, तो हेडलाइन इन्फ्लेशन। ये सभी चीजों को मैंने 6 अगस्त के वीडियो में बहुत अच्छे से डील किया हुआ। अब सर इन्फ्लेशन जो कंट्रोल और इन्फ्लेशन जो घटता बढ़ता है ना, ऐसा नहीं होता है कि आरबीआई के गवर्नर जो है ना वो एक दिन बैठे घर पे कि कह सर आज तो सस्ता मिल गया सब कुछ, तो हम क्या करते हैं, हम करते हैं सर आज सस्ता मिल गया तो चलिए इन्फ्लेशन बढ़ा देते, थोड़ी सी महंगाई बढ़ाते हैं, डिमांड कम करवाते हैं मार्केट में, राइट। तो इन्फ्लेशन के सर डिमांड कम कराना ऐसा नहीं होता है, इसके लिए एक कमिटी बनती है,
उस कमेटी का नाम होता है MPC, मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी। ठीक है, ये कमेटी बनती है RBI एक्ट से। ये सभी चीजों को मैंने PDF में दिया है, जस्ट गो थ्रू दैट वीडियो एंड 6 अगस्त का वीडियो और इससे इसकी PPT दोनों ही आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, जस्ट गो थ्रू इट, सभी चीज क्लियर हो जाएगी सर, सारे दुख दूर हो जाएंगे इस आर्टिकल से रिलेटेड। तो चलिए, ये मैंने एक बहुत अच्छे से डिटेल बता दिया आपको, तो लेट्स हैव अ पिक लाइक कि इस आर्टिकल में एग्जैक्टली क्या है। इस आर्टिकल में यही सब चीजें हैं कि सर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, प्रोजेक्ट्स कैसे कर रही है गवर्नमेंट, MPC क्या कर रहा है, क्या रेट्स, वूपिंग प्राइस 0.75%, इससे ये लाइन स्टार्ट होता है ये आर्टिकल, अ वूपिंग इंक्रीज ऑफ 0.75% ऑफ इन्फ्लेशन बाय द RBI। तो पढ़िएगा, अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा ये इन्फ्लेशन, स्टैगफ्लेशन सब कुछ बता दिया मैंने आपको, अब आर्टिकल बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको। राइट, आते हैं देखते हैं क्या क्या टर्मिनोलॉजीज हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे मैंने एक MPC को आधे पे छोड़ा है अभी, कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट, व्हाट इज दिस MPC सर, व्हाट इज दिस MPC? MPC इज मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी। राइट, मॉनिटरी पॉलिसी नहीं, 50 बेसिस पॉइंट से बढ़ा के 5.4% कर दिया है। मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी जो बेसिकली है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और RBI के थ्रू बनता है। राइट, तो जगह अगर हम MPC के बात करें, MPC को सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है और RBI उसको लीड करता है। तो इसमें हम देखेंगे आगे कि RBI सर क्या होता है, और जो मॉनिटरी पॉलिसी कमिटी है वही फिक्स करती है सर बेंचमार्क ऑफ पॉलिसी इंटरेस्ट, लाइक रेपो रेट कितना रखना है, इन्फ्लेशन कितना रखना है, तो वो सब सर ये कमिटी ही डिसाइड करती है। ऐसा नहीं है कि अकेले आए साहब वो चलेगा। मॉनिटरी पॉलिसी को आप एक जगह से लिंक कर सकते हैं सर, किससे लिंक कर सकते हैं आपको बताता हूं, रुकिए, कोलेजियम से लिंक कर सकते हैं। कोलेजियम भी 4+1 मेंबर होता है, और मॉनिटरी पॉलिसी 3 मेंबर बॉडी होती है, इसको हम देखेंगे आगे। राइट, तो कोलेजियम से लिंक करिएगा, ऐसे ही लिंक करके पढ़ना है सर, तभी एग्जाम में रिविजन भी होता है। वो नवंबर के टाइम पे रिविजन नहीं होता ये, इट इज अ कॉम्पिटेटिव एग्जाम, इट इज नॉट ए स्कूल एग्जामिनेशन, आप एक दिन पहले बैठे हो कर लिया आपने, अभी से ही आपको रिवाइज करते और लिंक करते चलना है चीजों को। राइट, सो कमिंग टू द नेक्स्ट एस्पेक्ट, व्हाट इज नेक्स्ट, एमपीसी कंस्टिट्यूटेड बाय द RBI एक्ट ऑफ 1934। तो सर एक चीज बता देता हूं मैं आपको, RBI जो है एक्ट था 1934 का, 1935 में आया और 1949 में इसको नेशनलाइज्ड कर दिया गया। ठीक है, क्लियर है, 1934 और 1935 के टाइम पे ये प्राइवेट बॉडी था, उसके बाद ये कंप्लीटली आपको गवर्नमेंट बॉडी हो गया RBI। राइट, तो इतना याद रहेगा, ये याद रहेगा कम जो मॉनिटरी पॉलिसी के रिगार्डिंग है। अब मॉनिटरी पॉलिसी का जो मैंने 3 मेंबर बताया था वो बेसिकली 3+3 चलता है। राइट, तो 3 कहाँ से आते हैं, 3 आपके बैंक से रहेंगे, 3 ऑफिशियल्स ऑफ RBI जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। क्या कहा था कि 3 आपको RBI लेके आता है और लेड करता है, और बनाता कौन है, गवर्नमेंट, और 3 जो होते हैं वो गवर्नमेंट नॉमिनेट कर, तो हमें ऐसे करना है इसको, 3+3 उसका 4+1 ऑफ कोलेजियम। ठीक है, इनका 3+3 6 मेंबर बॉडी होता है। स्टैगफ्लेशन की डेफिनेशन आपको मैंने यहाँ पर इंक्लूड कर दी है कि जब सर परसिस्टेंट हाई होता है इन्फ्लेशन, हाई अनएम्प्लॉयमेंट रहता है, स्टैगनेंट डिमांड रहता है कंट्री की इकोनॉमी में, तो उस कंडीशन को हम कहते हैं स्टैग Inflation, right? Coming to the next aspect is about the RBI. मैंने आपको अभी जस्ट बताया है RBI एक्ट के बारे में, 1935 में, 1934 इसकी पूरी नॉलेज अब आपको है, 1949 में इसको नेशनलाइज किया गया था। फर्स्ट गवर्नर ऑफ RBI पूछे, प्लीज CD देशमुख नहीं टिक कर दीजिएगा, ही वॉज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ RBI ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया। 1943 में आपको ब्रायट टेलर बने थे, 1935 में आपको सर ऑसबॉर्न स्मिथ बने थे, 1935 इज, तो ये दोनों डेट्स याद रखिए, नहीं रखिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। सर ऑसबॉर्न स्मिथ के बारे में याद रखिए, ही वाज़ द फर्स्ट गवर्नर, सेकंड गवर्नर जेम्स ब्रेड टेलर एंड CD देशमुख वाज़ द थर्ड गवर्नर ऑफ RBI। हु इज द करंट गवर्नर ऑफ RBI सर बताइए, हु इज द करंट गवर्नर ऑफ RBI? शक्तिकांत दास, इनका टेन्योर 4th ईयर का होता है सर, तो इसको हमें इसमें पढ़ना है। व्हाट डज RBI कॉन्स्टिट्यूट? तो सर RBI में ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं, क्योंकि बाहर वालों को भी इंक्लूड किया जाता है इसमें। राइट, ताकि पॉलिसीज अच्छे से गवर्नमेंट को कंसीडरेशन में लेकर के किया जा सके, क्योंकि गवर्नमेंट के ऊपर ब्लेम जाती है ना सर, इन्फ्लेशन बढ़ता है तो गवर्नमेंट के लोग तो होने चाहिए, क्योंकि 3 मेंबर हमने डाल दिया उसमें, तो यहाँ पर भी किया जाता है। जो ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं वो फुल टाइम होते हैं, 4 ईयर का टेन्योर होता है डेप्यूटी गवर्नर्स का।
आरबीआई इज अ 4+1 मेंबर बॉडी, 4 डेप्यूटी गवर्नर और एक गवर्नर। करंट गवर्नर शक्तिकांता दास है। 2018 में इनका अपॉइंटमेंट हुआ था, यानी 2022 में आपको नया गवर्नर देखने के लिए मिल सकता है। यानी एक और अपॉइंटमेंट सर, अपॉइंटमेंट मैं आपको कुछ याद दिला देता हूं। यहां पर सीवीसी का अपॉइंटमेंट हुआ है अभी, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर, पढ़ लेना है, मैंने उसको डिटेल में कवर किया है अगस्त वाले ही सेशन में, जस्ट गो और शुरुआत का 2 मिनट देख लीजिए, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि हाँ अंदर में ये डिस्कशन है या नहीं है। ठीक है, तो आप अगर नहीं हुआ तो नेक्स्ट वीडियो पर देख लीजिए, इतना तो मेहनत करना पड़ेगा ना। एंड वी हैव एडेड द प्लेलिस्ट आल्सो इन द वीडियो डिस्क्रिप्शन, सो इट इज इजी टू एक्सेस फॉर यू। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर हुआ है सर, प्रेसिडेंट का अपॉइंटमेंट हुआ है, इलेक्शन हुआ है, वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ है सर, राइट, प्लस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का इलेक्शन हुआ है, इसको मैंने कल ही डिस्कस किया है बहुत अच्छे से, यानी कल मतलब 8 अगस्त के वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। सीजीआई का अपॉइंटमेंट हुआ है, कोलिजियम को भी उसमें बताया। अब एक नया आ सकता है आरबीआई का गवर्नर का, तो देखेंगे आरबीआई का गवर्नर कौन है जब आएगा तब। और एक काम और कर लीजिएगा, नीति आयोग का भी देख लीजिएगा सर, 29 जुलाई का सेशन है नीति आयोग के रिगार्डिंग, और इधर भी रिसेंटली मैंने कवर किया है नीति आयोग का, जब 7th मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुआ था, राइट, तो उसमें मैंने कवर किया है, तो जस्ट गो थ्रू दैट वीडियो एंड रीड इट आउट, खत्म करिए पढ़ के, उसको बर्डन नहीं बनाना है। नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स कौन होंगे, जो कि गवर्नमेंट से होंगे, 2 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स एंड 4 डायरेक्टर फ्रॉम द रीजनल बॉडीज। तो यहां पर आपको पता चल गया कि आरबीआई की क्या क्या बॉडी कॉन्स्टिट्यूट करती है। कमिंग टू द वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर टुडे इज व्हाट नॉट टू बी मिस्ड। कुछ टॉपिक्स हैं आज जो आपको जीके रिवीजन और इंग्लिश, जीके प्लस रिवीजन प्लस इंग्लिश के पर्सपेक्टिव से देखना है, राइट, और सीरियस कैंडिडेट्स होंगे तो जरूर आप देखेंगे ही देखेंगे, क्योंकि आपको रिवाइज करने की एक टेंडेंसी होनी चाहिए। तो फर्स्ट है अ लॉ विदाउट अ फ्लॉ, इट इज रिगार्डिंग द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। सुप्रीम कोर्ट में नया डेवलपमेंट आया है, 6th पेज पे मिलेगा, एडिटोरियल के लेफ्ट हैंड साइड पे सबसे नीचे ये आर्टिकल मिलेगा आपको, मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। इसमें बेसिकली सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 14 को इंजेक्ट कर रहा है, आर्टिकल 14 को इंजेक्ट कर रहा है राइट टू इक्वालिटी एंड इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ को, कि सर अनमैरिड और मैरिड वुमेन के बीच में जो एबॉर्शन का जो वीक्स का डिफरेंस है 20 and 24, उसको हटाइए, राइट। जो सेकेंड टॉपिक है वो आपका है न्यू होप्स वाइस प्रेसिडेंट, मैंने कल ही कवर किया है वाइस प्रेसिडेंट को पूरा, वो देखिएगा। मणिपुर में एनआरसी एक्सरसाइज है, इस पे आने वाले टाइम पे बहुत सारे आर्टिकल्स आएंगे, यू मस्ट अटेम्प्ट दिस, ये लीगल के एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। लास्ट टॉपिक है पीपल्स कैंपेन टू रीबिल्ड केरला। देखिए रीबिल्ड केरला में ये है, केरला में जो फ्लड्स आया है वेस्टर्न घाट उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, वेस्टर्न घाट रिस्पॉन्सिबल है। तो सर इस पे ना कुछ कुछ कमिटीज बनी थी पहले, कुछ छोटे मोटे कमिटीज बने थे, बड़े बड़े कमिटीज जिसका रिजल्ट आया, ठीक है, तो उसमें है और पीपल हाउ पीपल आर डूइंग दिस टू रिवाइव द केरला अगेन, तो उसमें कुछ कमिटीज है कि सर हमें कैसे, इन्हें सजेशन दिए गए हैं कि सर हमें कि माइनिंग नहीं करनी चाहिए, गोवा का एग्जाम्पल डाला गया है जिसके रिगार्डिंग हमें इसमें बात किया गया, तो आप पढ़िएगा एक बार। वेस्टर्न घाट इकोलॉजिकल एक्सपर्ट पैनल बैठी थी, कस्तूरी रंगन कमेटी, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना। एंड द ओमेन वर्सेस ओमेन कमेटी और फॉरेस्ट राइट एक्ट कब आया था ये भी बता दीजिए। फॉरेस्ट राइट एक्ट, ये जो एक्चुअली लिखा है ना ये ओमेन है, ओमेन वी ओमेन की कमेटी थी। फॉरेस्ट राइट कब आया था ये बता दीजिएगा, ये भी बहुत न्यूज में था अभी। तो इतने पे आई गेस आपका आज का न्यूज खत्म हो जाएगा, यू हैव अ लॉट टू रीड। चाइना ताइवान को नहीं भूलिएगा, एक बार पढ़ लीजिएगा, मैंने उस पर क्लैट के एस्पेक्ट से क्वेश्चंस भी डाले हैं 6 अगस्त में, और कल वाले में आपको मिल जाएगा वाइस प्रेसिडेंट और फॉरेस्ट एक्ट जुलाई के सेशन में। जस्ट गो थ्रू दो सेशंस, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि सर अभी बहुत अच्छे अच्छे डेवलपमेंट्स आएंगे और आपको टाइम नहीं मिलेगा रिवाइज करने का, अभी टाइम है रिवाइज कर लीजिए, राइट। सो कमिंग टू द मोस्ट फेवरेट सेक्शन इज ऑन द चेक योर लर्निंग पार्ट, फर्स्ट टॉपिक इज फ्रॉम द कॉमनवेल्थ इटसेल्फ, राइट, कॉमनवेल्थ का टॉपिक है, उसे पैसे रज्यूम कर लीजिए, ये क्वेश्चन हो जाएंगे आपके, राइट, तो इसको यहां से खत्म कर लेना है। सेकेंड टॉपिक इज अगेन ऑन कॉमनवेल्थ, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ न्यू स्पोर्ट, नॉट अ न्यू स्पोर्ट सर बताइएगा कौन सा है, जैसे 3 स्पोर्ट्स याद होंगे वही इसको टिक कर सकता है, नहीं याद होंगे सर नहीं हो पाएगा, दैट्स व्हाई आई वाज एम्फसाइजिंग ऑन दैट वेरी पर्टिकुलर थिंग।
थर्ड क्वेश्चन फॉर टुडे, द ऑफिशियल मैस्कॉट फॉर द कॉमनवेल्थ गेम्स, याद होना चाहिए सर, मैंने आपको पूरा सिग्निफिकेंस बता दिया इसके बारे में, राइट। व्हाट इज द फोर्थ क्वेश्चन, इज अबाउट द धोनी पोलो एयरपोर्ट विच इज सीन इज न्यूज, विच लोकेटेड इन विच स्टेट, बताइएगा, रिसेंट न्यूज है। लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे, इन विच ईयर द कोलेजियम सिस्टम अपॉइंट जजेस बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, जिन्होंने कल का सेशन लिया है उनको पता है कि सर कोलेजियम में क्या गया था, एक बार कल का सेशन देखिएगा, आपको पूरा कोलेजियम क्लियर हो जाएगा, एंड कोलेजियम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम पर्सपेक्टिव, इधर इट इज लीगल और जीके पार्ट। सो पढ़ते रहिए, जस्ट गो विद द वीडियोस, डू मेक नोट्स, एंड आई वॉज वेरी हैप्पी कि आप लोग कमेंट करके आंसर्स बताते हैं, एंड इफ देर इज एनी डाउट आई एम देयर टू सॉल्व योर डाउट। सो थैंक यू, दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड।